अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हो? ठीक ठाक है जैसे हो। आज मैं आप लोगों के साथ सैमसंग 7.5 जी का एक एरियर आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये एरियर किस वजह से आता है, ये मैं ऑन करता हूँ। इसका एरियर अभी आएगा, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि क्या एरियर आ रहा है। ये देखो, ये इसका एरियर आ रहा है। अभी हम इसको पीछे से ढक्कन खोलेंगे और देखेंगे कि क्या मसला है, और फिर इसको चेंज करेंगे। अभी इसको खोलेंगे। इसका वाटर लेवल हम चेंज करेंगे। अभी दूसरा वाटर लेवल इसमें हम भी लगाएंगे। अभी ये दूसरा वाटर लेवल मैंने उठाया, इसमें लगाएंगे। ये निकाल दिया। मैं अभी इसमें दोनों में से इनमें से एक लगा देता हूँ। ये वाला ख़राब है और ये वाला ठीक है। अभी मैं इसमें ये लगा देता हूँ। ये अक्सर इसकी वजह से ये एरर आता है। ये ख़राब है, ये काम नहीं कर रहा। अब हम जाएंगे, फिर इसको ऑन करेंगे कि एरर ख़त्म हुआ कि नहीं। अब इसका ये फुल घूम रहा है। इंशाल्लाह अभी लगता है ठीक होगा। हाँ बिल्कुल, अभी ठीक है, अभी सही चल रहा है। अभी पानी भी ले रहा है। अभी ओके हो गया।